सुप्रभात, मेरा नाम सौम्या थालाखंडी है। आज मैं आप सबके सामने एक स्वरचित कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। थैंक यू। कृष्ण घटा छाई ये नब में, क्या संदेशा लाई ये भगवान से, क्या करने आई रहस्य क्यों रखती, क्या हीरा तराशने आई या कांच को तोड़ने। रवि भी भयभीत हुआ दृश्य ये देखकर, स्मृति पटोल टटोल रहा यह इससे डरकर, छुप गया मेघराज के अनंत हृदय वन में, यह तो हुआ पहली बार उसके जीवन में। भय से कांप रहा पर यह भांप रहा, शक्ति तो उसमें भी है अनंत वेग वाली। अब भय से कर रहा बात, पूछता है उससे, क्या तुम्हें यह ज्ञान नहीं, तुम तो हो ही मुझसे। मन मेरा तुम वश में हो करना चाहते, पर तुम्हें यह ज्ञान नहीं रवि न इस दुनिया से। सदियों से तप रहा अंगारों सा जल रहा, पर मन में तो इसके शीतलता व्याप्त है। इस शीतलता का ही तो हो रहा तुमसे सामना है, तुम क्या हो इसके आगे, इसने तो ज्वाला को भी काटा है। भय ने शस्त्र उठाए, रणभेरी का दृश्य था, परंतु क्या करता वह, सामने रवि था। हुए प्रहार रक्त बह आए, चोटिल हुए योद्धा सूर्य ने जब शस्त्र उठाए। भय ने बोला दिनकर से, खूब लड़े तुम भाई, क्या करूं मैंने तो मुक्की खाई। सिमटी काली घटा हुआ ऊर्जा वंदन, सूर्य ने पैर पसारे बना विश्व सुषमा समंदर। धन्यवाद। पुलकित होता नील गगन, होता है जब मेघागमन, नाच उठते वृक्ष हरित, हृदय में खिलते पुष्प सुगंधित, कणकण में हो जाता व्याप्त, गाता तृण प्रत्येक मेघ गान। होता आगमन मयूर राज का, सुषमित है दृश्य वन का, वारिस जब अश्रु बहाते पुष्प सब खिलखिल जाते, बोझल मेघ जब अश्रु बहाते शोक प्रजा का वो ले जाते, नदिया को देते वरदान गाते मेघ जब मेघ गान, पुलकित होकर नदियाँ आती खेत खलियान सभी महकाती। इस पावन प्रहर जाग उठते मन अचेतन जो सदियों से, प्रसन्नता का बिछौना ओढ़ते जाग उठते अचेतन जो सदियों से। सागर की गहराइयों में, नदिया की तन्हाइयों में, मिला ना मुझको ऐसा कोई मोती, पर्वत से भी ऊंचा जाके कानन को पूरा हिला के, मिला ना मुझको ऐसा कोई मोती। दोष बताऊं नियति का, इतना मुझ में साहस नहीं, मूर्खता मेरी थी यह सब, पर मैं फिर भी आहत नहीं। जिस मोती की खोज में ढूंढा मैंने पूरा संसार, था वह मेरे ही भीतर, हुआ मुझे अभी यह ज्ञान। बेसहारा का बन सहारा, डूबते को दे किनारा, मिला मुझे यह मोती। शोक में दीपक जला के, मौन में वाणी जगा के, मिला मुझे यह मोती। आनंदित जो यूं कर जाए, क्या है आखिर मोती, ईश्वर का पर्याय है मानवता की ज्योति।